कहते हैं अमुक व्यक्ति मेरा है, ये मुझे साथ देगा, ये मेरा है, ये मेरा है। भैया निवेदन करूं, आपके साथ कोई नहीं है। लोग कहते हैं मेरे साथ 10 आदमी है, मेरे साथ 20 आदमी है। ध्यान रखना, ये तुम्हारे साथ नहीं है, ये तो तुम्हारा समय अच्छा है इसलिए तुम्हारे साथ है। जिस दिन समय बिगड़ेगा सबसे पहले ये छोड़कर जाएगा। नहीं है, ये तुम्हारा समय अच्छा है इसलिए साथ है। कभी मत कहना ये मेरे साथ है। आपसे कोई पूछे तुम्हारे साथ कौन है, तो एक ही बात कहना, हमारे साथ तो भगवान है।